दोस्तों यहाँ पर सैमसंग ने निकाला है एक ऐसा स्मार्ट कीबोर्ड जिसका नाम है जो कि सैमसंग स्मार्ट कीबोर्ड ट्रायो 500, जो कि ये एक साथ 3 अलग अलग डिवाइसेस को जो है वो जुड़ सकता है एक ब्लूटूथ के साथ में। और ये एक केस ऐसा सैमसंग का कहना है। और कीबोर्ड थिन भी है और लाइट वेट भी है, और लैपटॉप पर आप आसानी से नोट्स भी निकलने के काम आएगा, और डायरेक्ट स्मार्टफोन में भी स्विच कर सकेंगे क्विकली किसी मैसेज का आंसर देने के लिए। यानी कि एक ड्यूअल तरीके से आप यूज़ कर सकते हो इसे, एक स्मार्टफोन टाइप और एक कीबोर्ड टाइप में। और ये जो है वो ब्लैक और वाइट कलर वेरिएशन में आएगा, जो कि सैमसंग का स्मार्ट कीबोर्ड की तरफ से।